दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना यार, मजा आएगा। ओ बेटा क्यों तू बे? तो गया बेटा। तूने बोला, क्या बोल रहा था? वीडियो को पूरी देखना दोस्तों यार। कौन हो आप? क्या चाहिए? कमेंट भी कर देना अगर वीडियो पसंद आए तो, एक लाइक भी कर देना यार। क्यों नाइस बे? यार, तू क्या बोल चला रहा के था? निकला बंदा तूने यार। तो बोला ही होगा। ओ बेटा तू भी गया। ये गुंगा वैरा हो गया, ये बचाओ। ये क्या सोच रहा? हाँ तो तू ही बच गया है अब। ये तूने तूने भी बोला लड़की था को ना? लगाई कुछ? बोल, तूने ही बोला है ना? बेटा मेरी वीडियो को ऊपर मत करना। वीडियो आज को लास्ट तक तुम्हारी देखना कमेंट्स दोस्तों, और कॉपी आई। मेरे कमेंट में वीडियो को लाइक महालक्ष्मी और माँ चैनल को जरूर लिख सब्सक्राइब देना, कर दे और लाइक भी जाते कर जाते देना। कमेंट में जय मां लक्ष्मी। अरे नहीं नहीं, आपके सारे काम पूरे देख रहा होंगे। था। बच गए यार, तीनों बच गए। बच गया कमेंट भी कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना।